भाई हम इतना महंगा आइटम परचेज कर रहे हैं तो इसमें कुछ वारंटी गारंटी मिलेगी? ये पूरा टोटली ब्रांड वारंटी के साथ रहेगा। आप आज मुंबई से खरीद के अगर कल आप कोई अदर स्टेट्स में चले जाते हो, जैसे कि लखनऊ हो गया, यूपी, महाराष्ट्र, आउट ऑफ महाराष्ट्र, गुजरात, तो वहाँ पे भी आपको वारंटी मिलेगी, ब्रांड वारंटी मिलेगी। एसी में हमारे पास कोई डेंट या कोई स्क्रैच वाली एसी नहीं है, सारे फ्रेश एसी है। ये जो सैमसंग ने दिया हुआ है ये चिल पैड है। अगर आपके घर पे लाइट गई तो 2-3 घंटे तक तो ये नॉर्मली ऐसे सर्वाइव कर लेगा, इसमें पिघलेगी नहीं। और घर पे बच्चे हैं बार बार इसको डिस्टर्ब करते हैं तो आप यहाँ पे ना 3 सेकंड दबा के इसको लॉक भी कर सकते हो। 1, 2 and 3 और ये हो गया लॉक। और ये 5-in-1 मोड्स पे चलता है। अच्छा? जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर आप वेकेशन पे जा रहे हो, आपको फ्रीजर की जरूरत नहीं है तो आप फ्रीजर बंद करके जा सकते हो। अरे वाह। अगर आपको फ्रिज की जरूरत नहीं है तो आप खाली फ्रीजर ऑन करके यूज करके जा सकते हो। ये तो बहुत यूनिक टेक्नोलॉजी है। कन्वर्ट भी कर सकते हो। MRP 1,54,999 है और ये इसका प्राइस है 1,08,490। और ये अपने कस्टमर्स के लिए 79,999 रुपीज में आ जाएगा। अगर आप पानी का यहाँ पे स्टोर करके रखते हो तो आपको अनलिमिटेड यहाँ से पानी और आइस 2 फॉर्मेशन में मिलेंगे, क्यूब एंड क्रश फॉर्मेशन में। इसको तो वाह बोलना पड़ेगा भाई। ऑन स्टार्ट करने के बाद, ऑन करने के बाद लाइट कैसे दिखेगी फ्रिज के अंदर। उसका 415 लीटर का ये BMR बोलते हैं, बॉटम माउंटेड रेफ्रिजरेटर, मतलब फ्रीजर सेक्शन इसका जो नीचे रहेगा। हो मैं तो भाई पहली बार बॉश के अंदर झांक के देख रहा हूँ कि इस तरह होता है बॉश। धमाकेदार डील देता हूँ इस पे। ये आपको आएगा 8,500 रुपए का। ओके। डैन कंपनी का 180 लीटर्स का है। मिरर फिनिशिंग है ये ग्लास। ये असल में टोटली फ्रेश पीस है, इसमें कोई डेंट कोई स्क्रैच नहीं है। ये का 2022 का प्रोडक्ट जो कि मॉडल भी लॉन्च 2022 में हुआ था। देखिए देख सकते हो ये नई डिजाइन है ये LG के अंदर। ये पूरी फ्लावर प्रिंट में जो एकदम नई डिजाइन है। कुछ भी रख सकते हैं, ऑनियन पोटैटो रख सकते हैं, कस्टमर की नीड के आपसे कस्टमर कुछ भी रख सकते हैं। ये सैमसंग का है, ये भी आर्टिकल 2022 का, ये फ्रेश आर्टिकल है ये भी। ओके। ये ओपन करके देखना चाहूँगा व्यूअर्स के लिए मैं। 1,19,988 है अमेजोन पर है। ये कस्टमर के लिए आएगा 75,999 रुपये। ब्यूटीफुल भी लग रहा है, बटन से तो लुक खराब होता है, इससे लुक बल्कि उठ के आ रहा है। ये कस्टमर के लिए आएगा 8,499 रुपीज में। ये देखिए वर्लपूल का फुल्ली फ्रेश पीस सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन, ये कस्टमर के लिए आएगा 11,350 रुपये में। 7 किलो का वॉशिंग मशीन है। ये LG का 8.5 किलो का सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है ये भी। ओके। ये LG का 6.5 kg का टॉप डोर वॉशिंग मशीन है। तो इसमें सॉफ्ट क्लोजिंग डोर है LG वाले में। इसके लिए आपको सिर्फ 1,000 रुपये ज़्यादा देना पड़ता है। तो असल में देखो ये स्टार्ट करते हैं, पावर बटन है और इसमें और एक फीचर है जो डिले एंड का फीचर दिया है। यहाँ पे आप दिखा सकते हो व्यूअर्स को, डिले एंड का व्यू। इससे क्या होता है सर? ये अगर आपको ऐसा है कि आपके घर पे इनकेस पानी का प्रॉब्लम होता है, पानी टाइमिंग पे आता है, आप रात को इसको डिले एंड पे 3 घंटे, 6 घंटे, 8 घंटे के बाद का डिले एंड कर दिए, हाँ जी, कपड़े डाल दिए अंदर, तो ऑटोमेटिकली 8 घंटे बाद स्टार्ट हो जाएगा। सैमसंग का 10 kg का भी है, 9 kg भी है, वोल्टास का 7 kg वाला भी फ्रंट लोड पड़ा हुआ है। तो ये सारे लेटेस्ट मॉडल्स है विद हायर टेक्नोलॉजी है, विद सक्शन पावर भी इसका एक्स्ट्रा। 10,000 में मोशन सेंसर वाली चिमनी, वो भी एलिका की। हमारा स्टोर ये गोरेगांव में है और सेकंड स्टोर हमारा भिवंडी है। ये एंड्रॉइड वर्जन है, स्मार्ट टीवी है, 35,000 रुपीज का फ्लैट आ जाएगा कस्टमर के लिए। और मुझे ये कुछ ज्यादा ही अलग लग रहा है इसका। स्काईवॉल का 40 इंचीज है, ये एकदम स्टार्टिंग प्राइस रेंज वाला है। ये 12,000 रुपीज में आएगा कस्टमर के लिए। ये व्यूअर्स के लिए आ जाएगा 14,500 रुपीज। इस बार आया हूँ ई रेंज इलेक्ट्रॉनिक में। जैसा कि आप लोग देख सकते हो मैं हूँ इधर गोरेगांव में। गोरेगांव का ये MG रोड है। आगे आप जो देख रहे हो वो बांगू नगर सिग्नल है और यहाँ से इनका एक रास्ता जाता है लेफ्ट में रास्ता जाता है, जस्ट उसी के लेफ्ट साइड में है ई रेंज इलेक्ट्रॉनिक चलता है उस शॉप के अंदर। व्यूअर्स मैं भी आ गया उस शॉप के अंदर, तो देख के समझ ही गए कि आज की डील क्या भी होने वाली है। और बात बताओ तो व्यूअर्स गुड्स तो मुझे बहुत कुछ दिख रहा है और मेरे एंट्री के साथ में ही यहाँ पर एंट्री हो चुकी है हमारे मोइन सर की। मोइन सर कैसे हैं आप? बस ऑल गुड सर। व्यूअर्स कैसे हैं आप, कैसे हो? यस वी आर ऑल फाइन। एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे चैनल हसन भिवंडीकर पर। तो सर मुझे ये बताइए आज की डील क्या होगी सर? जैसा कि मेरे पीछे तक मेरे सामने भी काफ़ी कुछ गुड्स दिख रहे इलेक्ट्रॉनिक में। आज हम स्पेशल क्या होने वाला? आपके शॉप कहाँ पे लोकेटेड बता दीजिए। शॉप हमारा गोरेगांव वेस्ट MG रोड पे है, जो बांगू नगर सिग्नल के जस्ट बाजू में है। ओके। आज की डील देने वाली है फ्रिज, वॉशिंग मशीन, LED। इसमें कस्टमर को तकरीबन 30 to 60% तक का डिस्काउंट दिया जाएगा। भाई हम इतना महंगा आइटम परचेज कर रहे हैं तो इसमें कुछ वारंटी गारंटी मिलेगी? ये पूरा टोटली ब्रांड वारंटी के साथ रहेगा। आप आज मुंबई से खरीद के अगर कल आप कोई अदर स्टेट्स में चले जाते हो, जैसे कि लखनऊ हो गया, यूपी, महाराष्ट्र, आउट ऑफ महाराष्ट्र, गुजरात, तो वहाँ पे भी आपको वारंटी मिलेगी, ब्रांड वारंटी मिलेगी। ओके। जो सेम वारंटी रहेगी वही वारंटी मिलेगी, विद GST पेड बिल रहेगा। व्यूअर्स बता दो कि इनका रिव्यू काफ़ी अच्छा है, तो आप लोग बिंदास यहाँ पे आइए और शॉपिंग कीजिए और एंजॉय कीजिए। तो व्यूअर्स आज हम स्टार्ट करेंगे फ्रिज से, जहाँ पर छोटे से लेकर बड़े तक की हर साइजेस आपको मिल जाएगी। डबल डोर, सिंगल डोर, फ्रंट
आपको जैसा चाहिए वैसा कंपनी के हिसाब से और होटल के हिसाब से, आपका अगर बड़ा फ्लैट्स है, बड़ी फैमिली है उनके हिसाब से। लेकिन मोहित सर आप मुझे शुरुआत हम कहाँ से करें ये बता दीजिए। सर आज स्टार्टिंग से करते हैं सिंगल डोर के लिए, सिंगल डोर से। हाँ, जो बेसिक रेट से स्टार्ट होता है। जैसे मैं स्टार्टिंग का पहला प्रोडक्ट ही देख लो, धमाकेदार डील देता हूँ इस पे। ये आपको आएगा 8,500 रुपए का। ओके, जैन कंपनी का 180 लीटर्स का रेफ्रिजरेटर है ये। अच्छा व्यूअर्स, जैसा कि आप देख सकते हो एज इट इज कंडीशन में है, अंदर स्टेप तक नहीं हटा है, पूरा चिपका हुआ है, इवन बारीक बारीक थर्माकोल भी लगाया नहीं, पूरा एज इट इज न्यू कंडीशन, पूरा एज इट इज न्यू कंडीशन रहेगा। बस इसमें प्रॉब्लम ये रहेगा कि यहाँ ट्रांसपोर्टेशन में माइनर डेंट या माइनर स्क्रैच रहेंगे प्रोडक्ट्स पे। देख सकते हो 192 लीटर है, मिरर फिनिशिंग है ये ग्लास। ये असल में टोटली फ्रेश पीस है, इसमें कोई डेंट कोई स्क्रैच नहीं है। ओके, ये प्रोडक्ट अंदर से भी देख लो आप, कस्टमर। अच्छा, जैसा ऊपर से है वैसा अंदर से भी दिख रहा है। तो सर इसका क्या रेट होगा? सर ये 13,500 में आएगा कस्टमर के लिए। मतलब ऑनलाइन से सस्ता है ना? ऑनलाइन सर इसका 15,000 प्रोडक्ट का प्राइस है। 50,000 15 और ये कस्टमर के लिए 13,500 में आएगा। अच्छा मैं ये देखो LG का 2022 का प्रोडक्ट, जो कि मॉडल भी लॉन्च 2022 में हुआ था। देखिए देख सकते हो ये नई डिजाइन है ये LG के अंदर, ये पूरी फ्लावर प्रिंट में जो एकदम नई डिजाइन है। ओके, ये कस्टमर अपने कस्टमर्स के लिए ये आएगा आपको 12,500 रुपीज में, विद ब्रांड वारंटी एंड विद GST पेड बिल। और देखिए बात हल्के से, देखिए आप समझ भी नहीं पाओगे, अभी मैं इसको जूम किया तो हल्का था इसमें, तो इस तरह के माइनर डेंट होता है, माइनर स्क्रैचेस ही रहेंगे। हाँ, लेकिन आपको पूरा न्यू फ्रिज मिलेगा। तो व्यूवर्स अगर शौकीन हो तो आइए, अपना पैसा बचाइए और सेवा का लाभ उठाइए। उसके बाद देखो असल में एक नया फ्रिज है, ये भी 2022 का मॉडल है। यहाँ पे आप दिखा सकते हो कस्टमर को 2022 का ही मैन्युफैक्चरिंग है ये मॉडल आपको कस्टमर्स के लिए आएगा 14,000 रुपए में। अच्छा, ठीक है। उसके बाद वाला देखो अगेन LG में सेम मॉडल बट डिफरेंट, डिजाइनिंग अलग दिख रही है, डिजाइन अलग है, फ्लावर प्रिंट अलग। ये कस्टमर के लिए 13,000 रुपीज में आएगा। अच्छा, फिर उसके बाद देखो अगेन दूसरे प्रिंट में दूसरा फ्लावर प्रिंट, प्रिंट में दूसरा फ्लावर प्रिंट, ये भी कस्टमर को 13,000 में आएगा। हाँ जी। फिर ये ब्लू वाला भी है, इसमें हसन भाई एक देख सकते हो, इसमें एक ऑनियन ट्रैक भी दिया हुआ है। ओके, काफी अच्छा स्पेस दिया है, कुछ भी रख सकते हैं, कुछ भी रख सकते हैं, ऑनियन पोटैटो रख सकते हैं, कस्टमर की नीड के आपसे कस्टमर कुछ भी रख सकते हैं। सर इसका क्या प्राइस दिया आपने? ये 14,000 में आएगा कस्टमर के। हाँ जी, ठीक है। ये देखो अगेन डिफरेंट प्रिंट विद ऑनियन पोटैटो ट्रैक। ओके, और एक फ्रिज फ्लावर चेंज के साथ। और कितने लीटर का है सर ये? 190 लीटर्स का ये सैमसंग का है, ये भी आर्टिकल 2022 का, ये फ्रेश आर्टिकल है ये भी। ओके, इसके ओपन करके देखना चाहूँगा व्यूअर्स के लिए मैं। जैसा ऊपर से है वैसा अंदर भी दिख रहा है। सुपर फ्रीजर इसमें जोन दिया सुपर फ्रीज का। तो हसन भाई अभी आते हैं प्रीमियम कैटेगरी पे, जो कि साइड बाय साइड रेफ्रिजरेटर है, बड़े कैटेगरी के रेफ्रिजरेटर है उस पे। जैसे कि ये देख सकते हो ये मॉडल LG का है, L257SL4L इसका मॉडल नंबर है। इसका MRP 151,799। व्यूअर्स ऑनलाइन इसका प्राइस चेक करते हैं, और इसका मैं ऑनलाइन प्राइस का चेक करके बताता हूँ हसन भाई। जैसे कि आप देख सकते हो 1,19,988 है अमेजोन पर है। ये कस्टमर के लिए आएगा 75,999 रुपीज। ओके, देख सकते हो ये पूरा फ्रेश पीस है। इसको तो वाह बोलना पड़ेगा भाई। 74 लीटर का रेफ्रिजरेटर कस्टमर के लिए इनफ हो जाता है। फ्रीजर इसमें आप जैसे कि देख सकते हो ये फ्रीजर का सेक्शन है पूरा, यहाँ पे पूरा आपका आइस सेक्शन हो गया। आइस रखिए आप, अगर नॉनवेज खा रहे हो तो चिकन मटन रखिए, कुछ भी रखिए। और ये जो राइट हैंड साइड है पूरा रेफ्रिजरेटर सेक्शन हो गया है, पूरा यहाँ पे फ्रीज सेक्शन हो गया। अच्छा, ये क्या चीज़ है? ये डिस्पेंसर है हसन भाई, ये देख सकते हो यहाँ पे वाटर डिस्पेंसर है। और व्यूवर्स जैसा कि सर ने आपको बोला कि हल्के से माइनर डेंट वाले स्विच होता है, आपको दिखेगा भी नहीं, जब गौर करेंगे तब आपको इसमें कुछ ना कुछ मिल सकता है। ये देख सकते हो व्हाइट मिरर फिनिशिंग में है सर, इसको मार्बल फिनिश भी बोल सकते हैं। अच्छा, ये जो रेफ्रिजरेटर है वो 694 लीटर्स का है। हाँ जी। और ये भी मॉडल जो लॉन्च हुआ है LG ने 2022 में मॉडल लॉन्च किया है। इसका MRP 1,54,999 है। और आफ्टर डिस्काउंट अमेजन आपको देता है 1,08,000 रुपये। आप दिखा सकते हो व्यूअर्स को, ये मॉडल नंबर है और ये इसका प्राइस है 1,08,490। और ये अपने कस्टमर्स के लिए 79,999 रुपीज में आ जाएगा। ये भी देख सकते हो, ये भी लेफ्ट हैंड साइड पूरा फ्रीजर है एंड राइट हैंड साइड पूरा फ्रीज है। ओके, ये टफन ग्लास फिनिशिंग है, ये ऊपर जो है वो ग्लास फिनिशिंग है। और ये जब किचन में लगता है लाइव किचन में, तब आपका इसका जो लुक आता है उठ के आता है, जो किचन को पूरा उठा देता है आपके जो किचन की जान बढ़ जाती है। और प्लस ये व्हाइट कलर है तो आपका कोई भी किचन का इंटीरियर हो सबके साथ मैच हो जाता है। फिर उसके बाद देखो सेम चीज ही है ये वाली, लेकिन ये मिरर फिनिशिंग नहीं है, ये ब्लैक कलर का है। व्यूअर्स के लिए मैं एक बार है ना ये अंदर से लाइट भी चालू कर देगा, तो आफ्टर ऑन स्टार्ट करने के बाद, ऑन करने के बाद लाइट कैसे दिखेगी फ्रिज के अंदर। वाह, देखिए व्यूअर्स इस तरह का माइनर एक डेंट दिख रहे हैं, बाकी इट्स एवरीथिंग इज फाइन। वारंटी गारंटी भी आपको मिल जाएगी।
बाकी इसका क्या रेट होगा सर? तो इसका MRP 130 to 199 है। हाँ जी। और ऑनलाइन सेलिंग प्राइस का अप्रोक्स 1 लाख है। अमेजोन पे? अमेजोन पे सर, सारी चीज़ें मैं अमेजोन पे देख के बताता हूँ आपको। जैसे देखो B257 SQUV ये मॉडल है, 99,590 है। ओके। इसका सेलिंग प्राइस है अमेजोन का। और ये हमारे यहाँ से व्यूअर्स लेंगे तो उनको मैं दे दूंगा 69,990 रुपीज, यानी फ्लैट डिस्काउंट 30,000 30,000 का एवरेज डिस्काउंट मिल जाएगा। इसके बाद असर भाई देखो नई कैटेगरी डबल डोर में जो कैटेगरी जिनको साइड बाय साइड की साइज का प्रॉब्लम है कि नहीं आता, तो उनके यहाँ डबल डोर में हैवी क्वालिटी जैसे 630 लीटर का रेफ्रिजरेटर देख सकते हो। ओके। ये भी देख सकते हो व्यूअर्स को 2022 का आर्टिकल है ये भी। इसका भाई देखो अंदर से स्पेस देखो एकदम स्पेशियस है, काफी स्पेशियस दिख रहा है। तो और ये आइस में कर दिया है ना? ये आइस में कर दिया है। ओके, जबरदस्त। व्यूअर देखिए काफी बड़ा ह्यूज आर्टिकल से नीचे बहुत सारे डू क्लोजिंग के अलग अलग कैबिनेट भी आप आपके साइज के हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो, जैसे कि कंपनी ने दिया हुआ है एडजस्ट लेफ्ट राइट में दिया है। करेक्ट। इसमें भी कंपनी ने 2 वाइट बॉक्स दिए हुए, वेजिटेबल एंड फूड बॉक्स। आपको जैसा चाहिए वैसा यूज कर सकते हो। इसके आप बॉटल रैक भी देख सकते हो, एकदम यूज है। फ्रिज इतना बड़ा दिख रहा है। व्यूअर्स ये दोनों के अलग अलग सेटअप है, सर ने एक साथ खुला आपको हाँ दिख रहा होगा। काफी यूनिक आर्टिकल से। अच्छा, इसमें एक डिजिटल मुझे स्क्रीन दिख रही है यहाँ पर। हाँ, ये जो ऑपरेटिंग सिस्टम है ना, ये हसन भाई बाहर से होगी यहाँ पे। जैसे कि आप देख रहे हो फ्रिज का टेम्परेचर अभी 6 पे है। अगर आपको उसको और फास्ट करना है तो 5 4 3 2 1 और ये 0, ये सबसे फास्टेस्ट कूलिंग करेगा अभी फ्रिज के अंदर। और यहाँ पे ये लॉक का ये इधर ये हाइजीन फ्रेश का है, जो आप देख सकते हो फ्रिज के अंदर हाइजीन फ्रेश। तो आपका वेजिटेबल जो नॉर्मली 4 डे 5 डे फ्रेश रहता है फ्रिज के अंदर, वो हाइजीन फ्रेश देखो नीचे ब्लू लाइट हो जाएगी। मैं अभी ऑन करूँगा वैसे ही से ये ऑन करने से ना हसन भाई कस्टमर का जो फ्रूट्स है वेजिटेबल्स है वो और 2 to 3 डेज शेल्फ लाइफ बढ़ जाएगी उनके रेफ्रिजरेटर। चेक कर लेते हैं। ये देखो, ये सब प्रेस करके रखना है। ये क्रोमा का वेबसाइट है, 630 लीटर्स का LG का रेफ्रिजरेटर है। MRP जो उसकी 87,990 है। ओके। वो लोग सेल कर रहे हैं 76,390 रुपीज़ में। और अपने व्यूअर्स के लिए ये आ जाएगा 56,000 रुपीज़ में। ओके। वीवो 56,000 में आके उठा के लेके जाइए। पूरा न्यू है, आपको ढूंढने की कोई डेंट नहीं मिलेगा। ज्यादा गौर करेंगे इसका यहाँ पे ही है। अच्छा, आप जूम करोगे तो कस्टमर को दिख जाएगा। ओके, ऐसा माइनर डेंट रहेगा। माइनर डेंट्स रहेंगे। और सबसे प्लस पॉइंट ये कि आप लोग वारंटी गारंटी ब्रांड वारंटी के साथ है सर। आप कुछ भी लेके जाओ LG टोल फ्री नंबर पर डायरेक्ट कांटेक्ट करो, हमारा बिल शो करो, आपको वारंटी मिल जाएगी। उसके बाद देखो 630 के बाद 547 लीटर्स का रेफ्रिजरेटर भी है मेरे पास। ओके, ज्यादा डिफरेंस लग रहा है ना? सेम ये बस लीटर का डिफरेंस है हसन भाई। ओके। और कुछ बात ये देख सकते हो सैमसंग का 478 लीटर है। ओके। ये भी कन्वर्टेबल, ये वाले फ्रिज हसन भाई कन्वर्टेबल मॉडल है। इसके फ्रीजर को फ्रिज में कन्वर्ट कर सकते हैं। 5 मोड्स पे ये फ्रिज चलता है पूरा। फ्रीजर में कन्वर्ट हो जाएगा? फ्रीजर भी फ्रिज में कन्वर्ट हो जाएगा। अरे वाह, दैट्स एडवांटेज टू व्यूअर्स। बाकी देख लेते हैं इसका क्या प्राइस होगा सर जी। इसका MRP 71,990 है। अमेजोन सेलिंग प्राइस इसका 53,549 है। अपने कस्टमर्स के लिए आ जाएगा 40,000 रुपीज में। 40,000 में? 40,000 में नेट। ठीक है। तो क्या देख सकते हो हसन भाई, बॉश का 415 लीटर का ये BMR बोलते हैं, बॉटम माउंटेड रेफ्रिजरेटर। मतलब फ्रीजर सेक्शन इसका जो नीचे रहेगा। अच्छा, 3 पार्ट दिए इसके अंदर तो। हाँ, इसके अंदर 3 कंपार्टमेंट दिए हुए। और ये देखिए फ्रिज भी हो। मैं तो भाई पहली बार बॉश के अंदर झांक के देख रहा हूँ कि इस तरह होता है बॉश। और इसकी बात ही अलग है व्यूअर्स, आप लोग देख सकते हो। थोड़ा नॉर्मल फ्रिज थोड़ा ये सुपीरियर लग रहा है कंपेयर टू अदर कंपनी के जो फ्रिज आते हैं। ये बॉश रेफ्रिजरेटर है जिसका MRP 77,850 रुपीज़ है। इसका अमेजोन सेलिंग प्राइस 60,000 है। ओके। मैं कस्टमर को सीधा 15,000 रुपये बचा के 45,000 में दे दूंगा। ठीक है। उसके बाद हसन भाई हर चीज़ के प्राइस तो हम कवर नहीं कर पाएंगे, मैं आपको थोड़ा फास्ट में दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये 465 लीटर का सैमसंग का रेफ्रिजरेटर है। ये भी कन्वर्टेबल मॉडल है। अच्छा, ये जो सैमसंग ने दिया हुआ है ये चिल पैड है। अगर आपके घर पे लाइट गई तो 2-3 घंटे तक तो ये नॉर्मली ऐसे सर्वाइव कर लेगा, इसमें पिघलेगी नहीं। अच्छा। हाँ, चिल पैड बोलते हैं इसको, जो सैमसंग हर एक रेफ्रिजरेटर में देता है। तो मुझे एक बात बोलिए, ऑनलाइन मिल जाएगा डिलीवरी किसको जो चाहिए तो? हाँ सर, ऑनलाइन डिलीवरी हम दे देते हैं। ऑनलाइन कस्टमर अगर पसंद करता है तो हम उनको व्हाट्सएप पे फोटोज एंड वीडियो शेयर करते हैं। कस्टमर फिर पेमेंट कर सकते हैं, गूगल पे से कर सकते हैं, NFT, IMPS, कैश। अगर कस्टमर यहाँ पे विजिट नहीं कर रहा है तो आप 2,000-3,000 एज एडवांस पेमेंट डाल सकते हैं, फिर ऑन डिलीवरी का पेमेंट कर सकते हो। अरे वाह, दैट्स अ वेरी गुड ऑप्शन टू व्यूअर्स। हसन भाई कस्टमर्स के लिए देखो छोटे साइज का डबल डोर रेफ्रिजरेटर, ये सैमसंग का 253 लीटर का रेफ्रिजरेटर है। ये कस्टमर को 18,000 रुपीज़ में आएगा। ओके। फिर ये देखो LG का इसका आपने प्राइस क्या बोले सर जी? तो इसका 18,000 रुपीज़ में आएगा। और बहुत खूबसूरत लग रहा है आर्टिकल। ये तो मुझे लगा अच्छे से बड़े में आते हैं क्या। बाकी नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट देखिए 260 लीटर का रेफ्रिजरेटर है LG का, 21,000 रुपीज़ का है ये मॉडल। ओके।
ये देखिए फ्लावर प्रिंट में भी आ जाएगा एलजी का। एलजी के 2 सीटर पे सारा अंदर सब सेम ही रहेगा, बस खाली ऊपर फ्लावर प्रिंट का और डिजाइन का फर्क रहेगा। हाँ जी। उसके बाद देखिए ये विदाउट हैंडल आ गया सिल्वर कलर, ये 18,000 में आएगा कस्टमर को। और इसमें आता ही नहीं हैंडल? हाँ, इसमें हैंडल नहीं आता है। डिफरेंसेस ये रहेंगे, फ्लावर प्रिंट रहेगा, हैंडल रहेगा और हैंडल नहीं रहेगा। कोई भी कस्टमर है कोई भी साइज के ऑप्शन लेके सारे ऑप्शन उनको यहाँ पे मिल जाएंगे। तो असल में स्टार्ट करता है अभी लॉन्ड्री कैटेगरी, जिसको वॉशिंग मशीन बोलते हैं। ये देख सकते हो सेमी ऑटोमेटिक, फुल्ली ऑटोमेटिक है, टॉप लोड फ्रंट लोड सब अवेलेबल है। तो स्टार्ट करते हैं बेसिक चीज से। ये सेमी ऑटोमेटिक का वॉशिंग मशीन है जैम कंपनी का, देख सकते हो 9 kg का, टफन ग्लास में सॉफ्ट क्लोजिंग लीड है ये। ओके, अच्छा ये ऑटो लॉक हो जाएगा ऑटो करने पर। अरे वाह, यहाँ पे बटन से पानी जाके बटन खराब हो जाए तो कंपनी ने ये देखो ये अच्छा से स्लैब दिया हुआ है, ब्यूटीफुल लग रहा है और ब्यूटीफुल भी लग रहा है। बटन से तो लुक खराब होता है, इससे लुक बल्कि उठ के आ रहा है। ये कस्टमर के लिए आएगा 8,499 रुपीज में। ये LG का 8.5 किलो का सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है ये भी। ओके, ये देख सकते हो ये 5 स्टार रेटिंग है सेमी ऑटोमेटिक में। ओके, ये LG का 8.5 kg ये विद पल्स सेटर है। हाँ जी, विद पल्स सेटर है। ये देख सकते हो ये कस्टमर का पल्स सेटर के साथ है। MRP 20,000 है, अमेजोन पे आपको 70,000 के आसपास दिखता होगा। मैं अपने व्यूअर्स के लिए 14,000 में दे के कर दूंगा। वारंटी गारंटी मिल जाएगी सब? वारंटी गारंटी के साथ सर, 5 ईयर्स मोटर वारंटी और 2 ईयर्स फुल वारंटी के साथ। हाँ जी। ये LG का 6.5 kg का टॉप लोड वॉशिंग मशीन है। ये कस्टमर को आएगा 14,000 रुपीज में। अच्छा, ये LG का 6.5 kg विद सॉफ्ट क्लोजिंग डोर है, देख सकते अच्छा, हो। मैं सबके तो 5 स्टार देख रहा हूँ सर मशीन में सारे 5 स्टार मॉडल है, और पूरा इलेक्ट्रॉनिक फीचर के पूरा साथ इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल मीटर के साथ है। ये देखो इसमें सॉफ्ट क्लोजिंग डोर है LG वाले में। इसके लिए आपको सिर्फ खाली 1,000 रुपये ज़्यादा देना पड़ेगा ये मशीन से। ओनली 1,000 रुपया? ओनली 1,000 रुपये। ठीक है। ये देखो 7.5 किलो का वॉशिंग मशीन है, ये 15,000 में आएगा। इसमें सॉफ्ट क्लोजिंग डोर नहीं है सर भाई इसके लिए। LG का वॉशिंग मशीन के जो 8 kg का है ये भाई, ये कस्टमर को आएगा 19,000 रुपये में। और उसमें फीचर समय मोहित भाई काफी कुछ देख रहा हूँ। ऑयल लेवल कंट्रोल करने का फीचर दिया हुआ है, वाटर लेवल कंट्रोल करने का फीचर दिया हुआ है, पीपर लेवल कंट्रोल करने का फीचर दिया हुआ है। प्रोग्राम में उसमें 10 to 15 साइकिल दिए हुए हैं, यानी एक बार ले लो चिंता खलास। ये देखो 9 किलो का मशीन है। ये तो पूरा फुल्ली इलेक्ट्रॉनिक दिख रहा है मुझे मोहित सर। ये 2022 के मॉडल से पूरा। फिर आपको स्टार्ट करके देखना है, कस्टमर व्यूज पे स्टार्ट करके भी दिखा एक सकता बार हूं। तो हसन भाई देखो ये स्टार्ट करते हैं, पावर बटन है ये आप देख सकते हो। इसमें नॉर्मल वॉश दिया हुआ है, AI वॉश दिया हुआ है जो उसकी खुद की टेक्नोलॉजी सेंस करके करेगा कि कपड़े कितने वेट के हैं और क्या साइकिल उसको मिलनी चाहिए। ये क्विक वॉश का है। एलर्जी केयर में जो स्टीम करके वॉश करेगा, देखो स्टीम की लाइट भी जल चुकी है। ये जेंटल जो अपने जो साड़ी के कपड़े रहते हैं या फिर वूलन कपड़े रहते हैं ठंडी के कपड़े, तो उसको काफी हार्ड वॉश नहीं कर सकते, तो उसको जेंटल वॉश करना पड़ता है। तो ये सारे देख सकते हो वाटर लेवल कंट्रोल करने के बटन दिए हुए हैं। अच्छा, और इसमें और एक फीचर है जो डिले एंड का फीचर दिया है, यहाँ पे आप दिखा सकते हो व्यूअर्स को डिले एंड का। मतलब भाई 10 kg की वॉशिंग मशीन है, देख सकते हो जैसे कि सेम वॉशिंग मशीन है 10 kg की, जिसका अमेजोन का सेलिंग प्राइस 33,250 रुपीज़ का है। और ये अपने व्यूअर्स के लिए जाएगा 27,000 रुपीज़ में। नोट की ये टॉप लोड है, फ्रंट लोड में दिखाता हूँ आपको मैं। इसके बाद 6.5 किलो, फिर ये बाजू में देख सकते हो आप 7 किलो की है। फिर उसके पीछे देखिए 8 किलो की है। 8 किलो में प्रीमियम मॉडल भी है, बेसिक मॉडल भी अवेलेबल है। ये भी 8 किलो की बेसिक मॉडल है। ये सब इलेक्ट्रॉनिक फीचर काफी कुछ दिया इसके अंदर। इलेक्ट्रॉनिक फीचर हर एक मशीन में है ही है। ठीक है। फिर ये एक देखो एक और एक लार्ज फैमिली के लिए 11 किलो की अवेलेबल है पहले हमारे पास। देख सकते हो ये भी पूरा टोटली फ्रेश पीसी है। ओके, ये कुछ नया दिख रहा है मुझे सर। ये एक्टिव वॉश टेक्नोलॉजी है। अगर इन केस आपके स्लीव्स बहुत गंदे, आपको ब्रश मारने की जरूरत है, तो यहाँ से आपने ये प्रेस किया, यहाँ पे वाटर जेट टेक्नोलॉजी सैमसंग का बटन दबाया, पूरा सरफ का जाके ऊपर जाकर आप इधर ही वॉश कर लो और फिर वापस अंदर डाल दो। हसन भाई गैस स्टोव की कैटेगरी भी है किचन अप्लायंसेस में। कुछ ज़्यादा ही मुझे एडवांस लग रहा है ये तो ये सारे लेटेस्ट मॉडल्स है विद हायर टेक्नोलॉजी है। हसन भाई ये टाइम चिमनी भी आई है हमारे पास, ये देखिए चिमनी है विद सक्शन पावर भी इसका एक्स्ट्रा है। तो अभी जो नई मोशन सेंसर वाली चिमनी आई है वो भी आप दिखा सकते हो, उसकी जो पीछे वाली है। ओके, इसका जो ऑनलाइन सेलिंग प्राइस 21,000 रुपीज़ का है, MRP 34,990 है। फ्लैट 70% डिस्काउंट पर मैं आपको कस्टमर को दूंगा 10,000 रुपीज़ में। ओके, AC भी हमारे पास है। AC में हमारे पास कोई डेंट या कोई स्क्रैच वाली AC नहीं है, सारे फ्रेश AC है। किसी एक का प्राइस देख लेते, किसी एक का प्राइस देख लो तो डाइकिंग का देख लो जो 1 टन का है, 1 टन नॉन इन्वर्टर AC है, ये कस्टमर को आएगा 31,000 रुपीज़ में। ठीक है। और जो 1.5 टन 4 स्टार इन्वर्टर है, ये देखो ये वाला मॉडल है हसन भाई, 1.5 टन 4 स्टार इन्वर्टर मॉडल है। Okay. ये कस्टमर को ले जाएगा 37,500 रुपीज़ में। हाँ जी। और इसमें सेम में 5 स्टार इन्वर्टर मॉडल आता है डाइकिंग का, वो कस्टमर को 42,000 में आएगा। ओके। वोल्टास का 1.5 टन 5 स्टार इन्वर्टर मॉडल है, ये कस्टमर को आएगा 37,000 रुपीज़ विद 5 स्टार प्रॉपर्टी। विद 5 स्टार प्रॉपर्टी। हायर की AC भी है, वोल्टास भी है, लॉयड भी है,
ज़्यादा करके बेसिकली हमारे पास डाइकिन, वोल्टास, हायर, लॉयड ये सारी ब्रांड्स मिल जाएंगे। अच्छा, अगर किसी को बल्क में डील करना है तो उनके लिए कुछ सुविधा है? श्योरली कांटेक्ट कर सकते हैं, तब कांटेक्ट कीजिए, हम आपको हेल्प कर देंगे। हमारा स्टोर ये गोरेगांव में है और सेकंड स्टोर हमारा भिवंडी है, लेकिन भिवंडी वेयर हाउस पे जाने के पहले एक बार आप कांटेक्ट करके जाइए, क्योंकि वहाँ पे वेयर हाउस में मॉर्निंग में सब गाड़ियों का काम होता है, लोडिंग अनलोडिंग का, तो बिटवीन 2 to 7 के बीच में जाए तो आपको असिस्टेंस मिलेगा, 2 के पहले मत जाइएगा। और हसन भाई अभी आते हैं जो हमेशा कस्टमर मांगते रहते हैं एलईडी लाओ भाई, तो देखो एलईडी की कैटेगरी भी हमने लेके आया है अभी। ये देख सकते हो JVC का ऊपर जो 65 इंच का टीवी है, एकदम ऊपर वाला भाई, वो 65 इंच का टीवी है। ये कस्टमर को फ्लैट 35,000 रुपीज़ में आएगा। ये एंड्रॉइड वर्जन है, स्मार्ट टीवी है, 35,000 रुपीज़ में फ्लैट आ जाएगा कस्टमर के लिए। उसके बाद हसन भाई नीचे वाला जो है वो LG का 50 इंच का टीवी है। ये भी 4K टीवी है LG की। ओके। इसका जो MRP 79,990 है, ऑनलाइन प्राइस जैसे व्यूज को दिखा सकते हो आप 55,000 अप्रोक्स 54,969 है, और अपने यहाँ पे कस्टमर्स को आ जाएगा ओनली 32,000। अच्छा, और मुझे ये कुछ ज़्यादा ही अलग लग रहा है, इसका बहुत अच्छा व्यू आ रहा है। QLED है। ओके। इसका क्लैरिटी और इसका ब्राइटनेस और इसकी थिकनेस टीवी की आप देख सकते हो काफ़ी कम है। इसका जो मॉडल नंबर है 65BU800 मॉडल नंबर है। ओके। देख आप कस्टमर को दिखा सकते हो 55Q60BA की। इसका MRP 121,900 है। रिलायंस का सेलिंग प्राइस 86,990 है और हमारा सेलिंग प्राइस है सर ओनली 62,000। ठीक है। और व्यूअर्स अगर लेना है तो मैं तो इसी को रेफर करूँगा, काफ़ी अच्छी इसकी क्वालिटी है। मैं खुद इसे काफ़ी जब से विजिट किया ना तो मैं इसमें काफ़ी कुछ व्यूज़ देखते रह जाता। छोटे कैटेगरी पे आते हैं तो 32 इंच में LG का ये पे ये फ्रेश पीस है, इसमें भी 1 ईयर फुल वारंटी है। ये कस्टमर को आएगा 15,500 रुपीज़ में। ओके। फिर उसके बाजू वाला जो हायर का है, ये हायर का ऑफिशियली सर्टिफाइड एंड्रॉइड टीवी है। ये व्यूअर्स के लिए आ जाएगा 14,500 रुपीज़। ट्रू विजन का 24 इंच स्मार्ट टीवी, 24 इंच में ऐसा स्मार्ट टीवी में बहुत कम ऑप्शन मिलते हैं, तो ये टीवी आपको आएगा 9,000 रुपीज़ में। हसन भाई इसके अलावा छोटी कैटेगरीज में होम थिएटर साउंड बार भी अवेलेबल है। ये सैमसंग का साउंड बार है, ये 10,000 रुपीज़ में आएगा। देख सकते हो ये LEDs भी जो डिस्प्ले पे नहीं लगे वो टीवी है। सोनी का 55 इंच का 4K टीवी है। ये देख सकते हो सोनी के 50 इंच 4K, MRP 99,900 है और अपना ऑफर प्राइस है 58,000 रुपीज़। ये देख सकते हो सैमसंग का 55 इंच का टीवी है। ये सैमसंग का 65 इंच का टीवी है। सैमसंग का जो 55 इंच का है उसका मॉडल नंबर भी कस्टमर को कह सकते हो 55AU7700। ये व्यूअर्स को आएगा 40,000 रुपीज़ में। ये व्यूअर्स को आ जाएगा 75,000 रुपीज़ में। ओके। हसन भाई इसके अलावा भी हमारे पास और भी LEDs में मॉडल्स है। जो कस्टमर आएंगे, कस्टमर अपनी रिक्वायरमेंट बताएंगे, वही आपसे मैं उनको गाइड कर दूंगा। सारे डिस्प्ले पे तो अवेलेबल है नहीं, लेकिन कॉल करके कांटेक्ट करके ये लोग शॉप भी आ सकते हैं यहाँ पे। उसके अलावा माइक्रोवेव ओवन में सोलो, कन्वेक्शन, ग्रिल, ये भी OTG भी मिल जाएंगे। ये सारे व्यूअर्स को दिखा सकते हो, इसमें भी डिस्काउंट अच्छा ही मिल जाएगा कस्टमर्स को। ऐसा मैं डीप फ्रीजर की कैटेगरी भी इंट्रोड्यूस कर दी हमने। ये देख सकते हो ब्लू स्टार का डीप फ्रीजर है। ब्लू स्टार का तो काफ़ी ट्रस्टेड कंपनी है फ्रिज में। अब ये देख सकते हो सील भी निकली भी नहीं है। ये ब्लू स्टार का लोगों के ऊपर जो सील मार के देते हैं। इसमें भी 200 लीटर, 500 लीटर, 400 लीटर VC कूलर हो गए, कमर्शियल रेफ्रिजरेटर्स हो गए। ये दुकान पे डिस्प्ले पे नहीं है, लेकिन वेयर हाउस पे अवेलेबल है। जो व्यूअर्स को है हम उसको फोटो प्रोवाइड कर सकते हैं, देखना है तो वेयर हाउस पे जाके देख भी सकते हैं। भाई छोटे में छोटा बार रेफ्रिजरेटर जिसको बोलते हैं, छोटा रूम के पर्पस के लिए जो बेडरूम में यूज़ करते हैं, ये 40 लीटर्स का रेफ्रिजरेटर है। ये व्यूअर्स को 6,000 रुपये में आ जाएगा।